ये एक कॉन्टेक्टर है। चलो इसे हम करते हैं, चेक करते हैं। इसे आती है, आवाज़ आती है, देख सकते हो ये यही इसका आवाज़ है। चलिए इसे हम रिपेयरिंग करते हैं, ठीक करते हैं। ठीक है, पीछे की ओर से ये बोल्ट आपको खोल लेने हैं स्क्रू ड्राइवर की मदद से। इसको चारों बोल्ट को खोल लेना है। ये हो गया। इसे ढक्कन को हटाना है और ये मैग्नेट कोर को निकालना है। देख सकते हो आप, ये मैग्नेट कोर ख़राब हो चुकी है, जंग लग चुकी है। यहाँ पे देखो ये डस्ट बैठ चुकी है इस तरह से, और इसमें भी देखो, इसमें भी बैठ चुकी है डस्ट, इसलिए ठीक से चिपक नहीं पाती है, इसलिए आवाज़ आती है। ठीक है, चलिए आपको इस तरह से फाइल रहती है, आपको लेना है और ये इस तरह को इसको उसी तरह पर रगड़ना है, ठीक से अच्छी तरह से चिकना कर लेना है कुछ इस तरह से। ठीक है, और ठीक उसी प्रकार इसको भी लेना है दोस्तों, और ये वाली इसको रख देना है साइड में। इसको भी ठीक उसी तरह से इसको भी रगड़ के चिकना कर लेना है। और ये हमारा पार्ट 1 है दोस्तों, अब पार्ट 2 भी आएगा।